डॉक्टर साहब, पर वो बाहर मेरे हस्बैंड बैठे, उनको बुला दो एक बार। अरे मैम आप बिल्कुल भी टेंशन मत लो, बहुत शरीफ डॉक्टर हूँ मैं। आप शरीफ हो तो ये क्या है फिर? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तेरी मासूम आवाज, जब आपको जिंदगी में गुस्सा आता है तो कैसे डांटती हो? जाना था ना बाबू, 5 मिनट बम पेड़ के गाड़ी फाड़ देनी। पिछली कंपनी में कितनी सैलरी थी आपकी? 22 करोड़। हमसे क्या एक्सपेक्ट? 130 करोड़। हम तो 15,000 दे सकते हैं। डन सर, डन। क्या फेस है, वाह। तुम लोग इंग्लिश में पूछो ना, हिंदी में ट्रांसलेट कर दूंगी। हाँ कर दूंगी। So guys, if you enjoy the video, please don't forget to like and subscribe and share the video. Thank you.